हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक। सो दोस्तों, जिसका हमें इंतज़ार था, जैसे कि मैंने बताया था, बी हाइव गेम ट्रॉन का सेकंड टाइम क्लोज हुआ था और अब वापस वो थर्ड टाइम लॉन्च हो गया है। कल रात में दोस्तों ये लॉन्च हुआ है ट्रॉन का बी हाइव। इतना अभी अच्छा चल रहा है, ठीक है। सो दोस्तों, ट्रॉन के बी हाइव में दोस्तों इस बार कुछ चेंजेस आया है। क्या चेंजेस दोस्तों आया है आपको मैं बताती हूँ, और किस तरह से आप इससे पार्टिसिपेट कर सकते हैं आपको मैं वो भी बताती हूँ, ठीक है। दोस्तों चलिए चलते हैं हमारे ट्रॉन के दोस्तों बिहाइव पे। जो लोग अगर अभी तक जिन्होंने फर्स्ट टाइम दोस्तों अगर वो ये मेरा वीडियो देख रहे हैं तो फ्रेंड्स उनको बताऊंगी मैं कि ट्रॉन जो है ये एक तरह का बिहाइव एक गेम है, जिसमें ट्रॉन ब्लॉकचेन के बेस पे है, जहाँ पे आप थोड़ा बिग ट्रॉन इन्वेस्टमेंट करके एक अच्छी डेली अर्निंग कर सकते हैं, ठीक है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें करना क्या है, सबसे पहले अगर आप ने इस पर रजिस्टर किया है तो उसके पहले आपको ट्रॉन लिंक इस तरह से दोस्तों ये होगा। ट्रॉन लिंक यहाँ पे लिखा हुआ आएगा, आपको उसको अपने क्रोम एक्सटेंशन पे ऐड करना होगा, ठीक है। वो ऐड करने के बाद दोस्तों ऊपर आपको इस तरह का ट्रॉन लिंक का एक लोगो मिल जाएगा। दोस्तों ये सेम आप अपने मोबाइल फ़ोन में भी कर सकते हैं, ओके। दोस्तों वो ऐड करके एक्सटेंशन आपको वहाँ पे अकाउंट क्रिएट करना होगा और वहाँ पे थोड़े ट्रॉन रखने होंगे। अगर वहाँ पे ट्रॉन बिल्कुल भी नहीं होगा, जैसे दोस्तों आप मेरे अकाउंट में देख सकते हैं कुछ ट्रॉन मैंने रखे हुए हैं। ये देखिए दोस्तों, मेरे पास अभी कुछ 4.2 यूएसडी के ट्रॉन यहाँ पड़े हुए हैं, ठीक है। तो दोस्तों ट्रॉन अगर यहाँ पे नहीं होगा तो आप इस गेम में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं, ओके, क्योंकि यहाँ पे हर ट्रांजेक्शन करने के लिए ट्रॉन चाहिए होता है। मेरे पुराने जो यूज़र्स हैं उन्हें पता ही होगा, ये न्यू जो यूज़र्स हैं उनके लिए, ओके। सो फ्रेंड्स, जब हम लोग इसमें ट्रॉन रख देंगे ट्रॉन लिंक पर दोस्तों, उसके बाद आपको इस साइट को जो है साइन अप करना है, ठीक है। उसके बाद, क्योंकि अगर आपके पास ट्रॉन लिंक में ट्रॉन नहीं होगा तो आप रजिस्टर नहीं कर पाओगे इस गेम के लिए, ठीक है। तो पहले अपने ट्रॉन लिंक वॉलेट में थोड़ा सा ट्रॉन रखिएगा 10-20, और उसके बाद आप यहाँ पे इसमें जो है साइन अप कीजिएगा। जो मैं आपको लिंक दूंगी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, उस लिंक पे आप क्लिक कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ओपन कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको सिंपल प्ले पे क्लिक करना होता है। मैं आपको दिखा दूँ क्या क्या इस बार चेंजेस आया हुआ है। यहाँ पे दोस्तों इतना ऑलरेडी टर्नओवर हो चुका है, ओके। सो फ्रेंड्स, लास्ट टाइम 1 TRX इक्वल टू 50 वैक्स थे, अभी राइट नाउ 50 की जगह पे 25 कर दिया उन्होंने। दोस्तों ये चेंजेस आया है, ओके। बाकी 20 तो सब सेम है। हाँ, द मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो लोग फ्री में यहाँ पे दोस्तों गेम कर रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा यहाँ पे कम कर दिया उन्होंने एयर ड्रॉप का। पहले तो दोस्तों ये लोग डेली के 300 वैक्स दे रहे थे, अभी सिर्फ ये लोग 100 वैक्स दे रहे हैं पर डे, ओके। एंड दोस्तों उसके बाद दोस्तों अगर अब इसमें ये एक और नया दोस्तों रूल आया है कि जब तक आप इसमें 200 ट्रॉन नहीं इन्वेस्ट करते हो आप फ्री के एयर ड्रॉप में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, ठीक है। तो बहुत फ्री के होने की वजह से ही इन लोगों का जो गेम है वो बहुत जल्दी बंद हो जा रहा है, इनका ऐसा कहना है, ओके। चलिए दोस्तों, मैं अभी से प्ले पे क्लिक करती हूँ एंड अब मैं दोस्तों यहाँ पे आ जाती हूँ अपने मेन डैशबोर्ड पे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास अभी तक मैंने इसमें कुछ भी इन्वेस्ट नहीं किया, मैं अभी लाइव इन्वेस्ट करूँगी आपके सामने, ओके। जस्ट वेट। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास अभी एयर ड्रॉप का जो है वो भी नहीं शो कर रहा है। वो दोस्तों इसलिए शो नहीं करेगा क्योंकि मैंने अभी तक इसे पार्टिसिपेट नहीं किया, मैंने इसमें अभी तक 200 जो है ट्रॉन ऐड नहीं किया है, ठीक है। बाकी सब ओपन है, ओके। सो फ्रेंड्स, चलिए हम चलते हैं। अब इसमें हम 200 ट्रॉन ऐड कर दोस्तों। इसमें ऐड कैसे करना है, आपको सिंपल जो भी आपके पास ट्रॉन होगा ट्रॉन लिंक वॉलेट में आपको यहाँ पर टॉपअप पे क्लिक करना होगा। एंड यहाँ पर मान लीजिए मेरे पास 280 है, चलिए मैं 200 जो है इसमें डाल देती हूँ एंड इतने मुझे वैक्स मिलेंगे एंड मैं इस पर क्लिक कर देती हूँ, ओके। सो यहाँ पे दोस्तों मैंने वैक्स परचेस कर लिया है। अब फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास 5000 वैक्स आ गए हैं, ठीक है। अब फ्रेंड्स, मुझे यहाँ पे सिंपल सा करना क्या है, मुझे यहाँ पे 20 बाय करने हैं जो कि अवेलेबल है बाय करने के लिए। चलिए हम लोग कर लेते हैं। मेरे पास जो 5000 है इसमें मैं कितने राइट नाउ मैं इसमें कितने बाय कर सकती हूँ, हम लोग यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। जस्ट वेट। यहाँ से मैंने 1 बाय किया है एंड 2 पे। सो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे राइट नाउ 2 भी बाय कर लिए हैं, ओके। और यहाँ पे मेरा बैलेंस कम हो जाएगा, आपको दिखा देती हूँ दोस्तों पर रिफ्रेश करके मेरा पेज। दोस्तों काफ़ी लोग कहते हैं कि हमें बार बार बैलेंस ज़ीरो शो करता है। तो दोस्तों ये जो पेज है ये थोड़ा लोडिंग लेता है, आप थोड़ी देर उसको छोड़ दोगे तो ये अपने आप ही ये दोस्तों इस तरह से बार बार आएगा। आप जब साइन अप दोस्तों करोगे तो पहले यही पेज आएगा, आपको स्टार्ट पे क्लिक करना होगा, ठीक है। मैंने ऑलरेडी साइन अप किया हुआ तो मैं इसे अभी हटा देती हूँ। थोड़ा वेट तो कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पे अभी लोडिंग हो रहा है, अभी भी ये थोड़ा टाइम ले रहा है अपडेट करने में हमारा बैलेंस यहाँ पे भी
और यहाँ पे नीचे बी में बी दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ आएगा कितने जो आपने बी लिए उससे कितने वैक्स बन रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, ये आपको दिख रहा है मेरे आर्ली इतने हनी बन रहे हैं और इतने वैक्स मुझे मिल रहे हैं। मेरा बैलेंस दोस्तों इतना हो गया, तो मैं अभी एक और बी जो है बाय कर सकती हूँ। चलिए मैं बाय कर लेती हूँ। ओके सो फ्रेंड्स, इस तरह से हमें बी बाय करना होगा यहाँ पे। ठीक है, मेरा बैलेंस कम हो गया, अब मैं और भी यहाँ पे नहीं बैलेंस दोस्तों, यहाँ पे मेरा हनी बनना भी शुरू हो गया है क्योंकि यहाँ पे आर्ली मुझे 1.8 हनी मिलेगा। ठीक है, हर घंटे में बनेगा और जब 25 हनी हो जाएगा तो उसका इक्वल टू 1 यहाँ पे टर्न हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरह से आपको यहाँ पे करना है दोस्तों। यहाँ पे ये एयर ड्रॉप दोस्तों है वो मुझे अब मिलेगा कुछ मिनटों में, मुझे यहाँ पे इसका ऑप्शन जो ओपन हो जाएगा। एंड दोस्तों उसको मैं एक ही बार क्लेम कर सकती हूँ 24 आवर्स में, सिर्फ एक बार। ठीक है, वो भी इसलिए क्योंकि मैंने 200 ट्रॉन यहाँ पे इन्वेस्ट किया। अगर आप इन्वेस्टमेंट नहीं करोगे तो दोस्तों ये फ्री वाला आपको नहीं मिलेगा। दैट मीन्स इस बार फ्री का कुछ भी नहीं है, इस बार आपको इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा तो ये आप अर्निंग कर पाओगे। ओके, तो फ्रेंड्स आप विड्रॉ करेंगे दोस्तों, आपको सिंपल यहाँ विड्रॉ पे क्लिक करना होगा। आपके जब यहाँ दोस्तों जितने भी हनी, मान लीजिए आपके पास यहाँ पे 100 वैक्स हो गए हैं, तो फ्रेंड्स उसको अगर आप क्लिक करो तो आपको जो है 4 ट्रॉन विड्रॉ हो जाएगा। एंड वो विड्रॉल डायरेक्ट आपके ट्रॉन लिंक जो वॉलेट है यहाँ पे आ जाएगा, जहाँ से आप कहीं पर भी उसको विड्रॉ कर सकते हो। ठीक है, सो फ्रेंड्स इस तरह से ये गेम हमें प्ले करना होगा। बहुत ही सिंपल सा है दोस्तों। यहाँ पे इथेरियम का गेम पे क्लिक करो तो इथेरियम का गेम ओपन हो जाएगा। सेम टू सेम ऐसा ही है आप लोगों के लिए, अगर जो भी नए यूज़र्स हैं उन लोगों के लिए है ये। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये है हमारा इस बार का जो चेंजेस आया था वो दोस्तों ये चेंजेस है। मैं फिर भी देख लेती हूँ कुछ और चेंजेस है कि नहीं है, जस्ट वेट। ओके, तो फर्स्ट चेंजेस था जो मैंने बता दिया है आप लोगों को। और हाँ दोस्तों, एक बात और है दोस्तों इसके अंदर कि इस बार आप कोई भी बी बाय कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप लाइन लाइन से ही आपको जाना पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, यहाँ पे ऐसा दिया हुआ है। एंड बस फ्रेंड्स यही है, और कुछ नहीं है चेंजेस। पहली बार ये सबसे फर्स्ट तो ये है कि आपको एयर ड्रॉप के जो वैक्स टोकन मिलेंगे वो एक घंटे में एक दिन में एक ही बार मिलेंगे, वो भी 100 सिर्फ। और सेकेंड है एयर ड्रॉप भी उनको ही मिलेगा जो लोग 200 ट्रॉन इन्वेस्ट करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये है हमारा डिपॉजिट का तरीका। एंड विड्रॉ का मैंने बता दिया है आप लोगों को फ्रेंड्स। तो ये दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि आपको करना क्या है। एंड दोस्तों सेकेंड थिंग, आज से दोस्तों मैं अपने चैनल पे गिव अवे शुरू कर रही हूँ। ओके दोस्तों, यहाँ पे डॉलर्स में गिव अवे होगा, लेकिन दोस्तों बहुत सिंपल सा मेरा टर्म है। वो है कि जिस मेरे वीडियो पे 200 लाइक्स मेरे हो जाएंगे उस वीडियो पे मैं डॉलर्स में दोस्तों गिव अवे करूँगी और लाइव गिव अवे करूँगी मेरे वीडियो के स्टार्टिंग में ही। जिस भी वीडियो में 200 मेरे लाइक्स हो जाएंगे उस वीडियो में मैं उसी दिन 24 आवर्स दोस्तों मैं वेट करूँगी। उसी दिन मैं अगले दिन 24 आवर्स पूरे हो जाएंगे, अगले दिन दोस्तों मेरे वीडियो शुरू होने से पहले स्टार्टिंग में दोस्तों मैं लाइव जो है 2 लोगों को $2 दूंगी। ठीक है, $1 ईच। ओके, बट दोस्तों वही फिर से बोल रही हूँ, जिस भी वीडियो पे 200 होगा, अब दोस्तों ये गिव अवे जो है वो लाइफ लॉन्ग चलता रहेगा जब तक मेरे मेरे वीडियोस पे 200 व्यूज़ आते जाएंगे। मैं उस वीडियो पे गिव अवे करती जाऊँगी। ठीक है, चलिए दोस्तों, तो ये है हमारा आज का वीडियो दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो दोस्तों अच्छा लगेगा। एंड दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको मैं एक अपडेट दोस्तों देना चाहूँगी कि जिन्होंने भी कॉइन्स बीट में एक्सचेंज में अपना रजिस्टर करवाया था, जिनको फ्री फ्री के CNB टोकन रिसीव हो रहे थे, मैं दोस्तों आपको दिखा देती हूँ उसका कॉइन बीट्स का। कॉइन बीट्स, जस्ट वेट। एक्सचेंज, अच्छा कहाँ चला गया। ओके, सो फ्रेंड्स जिन्होंने भी इस एक्सचेंज पे रजिस्टर किया हुआ था, मैंने इस पर दोस्तों वीडियो बनाया था इस वाले पे, और काफ़ी लोगों दोस्तों CNB कॉइन जो रिसीव हुआ दोस्तों, उन लोगों के लिए मैं दोस्तों बता दूं कि आपको जो टोकन रिसीव हुआ है CNB के टोकन दोस्तों, अगर आप KYC नहीं करवाओगे तो वो आप उसको विड्रॉ नहीं कर पाओगे। आपके पास जो सिर्फ यही महीना है, दिसंबर का महीना ही है, क्योंकि दोस्तों जनवरी में ये जो कॉइन है ये लिस्ट हो जाएगा इसी एक्सचेंज पे दोस्तों। तो आपके पास मौका है, फटाफट दोस्तों इसको आप पहले KYC करवाइए अगर आपने रजिस्टर नहीं किया है तो, और अगर कर लिया है देन वेल एंड गुड है। पर दोस्तों फिलहाल आप इसके जिन्होंने भी पहले करवाया हुआ है दोस्तों वो KYC पहले करवा लीजिए।
ओके। अदरवाइज़ दोस्तों इसकी टोकन के एक्सचेंज में जो टोकन आपको मिले हैं वो आप उसको विड्रॉ नहीं कर पाओगे। ओके। सो फ्रेंड्स, ये है हमारा आज का अपडेट दोस्तों। फिलहाल के लिए इतना ही। टेक केयर फॉर नाउ एंड बाय बाय।